हठात शुभिला भयंकर शब्द 5 फुट गभीर माटी को भेद कर पशिछि अजणा वस्तु। ए अजणा वस्तु देखि लोके भयभीत हो पड़ते। भद्रक चूड़ामणि सामुद्रिक अधीन समुद्र उपकूलवर्ती अंचल में यह वस्तु आसी पड़ा। वर्षा हेउथबा बेले हठात दुई थर शुभिथिला प्रचंड शब्द। भୟରେ घरू बाहर को चली आसी लोके आ वस्तु पड़िथिबा स्थान में गभीर गात होइथिबा भी देखा मिली। लोक मैंने भयभीत होई केही घरू बाहरी नथिले पुलिस को खबर देइथिले। घटनास्थल में चूड़ामणि सामुद्रिक थाना पुलिस पहुंची पाखापाखि 5 फुटर गभीर गात भितर लुहा और तंबार किछि वस्तु जबत करी थाना को नैथिबा जणा पड़िछि। अन्य गोटे गात गभीर थिबारु सेठारु किछि उद्धार करा जाई पारि नाही। भयंकर शब्द सुनी स्थानीय लोक माने भयभीत होई पड़िथिबा कहिसंते। पुरानी गाड़ी घड़घड़ शब्द होगी बिजुली समय से बमटा पुरारी विराट का पूरा ढो आ समय इतने भय कले आम मन घड़घड़ी शब्द न बम शब्द से कहते एपटे गोटे पड़ी तो चलती वर्षा चलती घड़घड़ी चलती आम जाइना।